इस गांव का नाम बक है, जहां पर ड्रैगन्स ने हमला किया है। यहाँ के लोग ड्रैगन से डरने के बजाय उनसे लड़ रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें वाइकिंग्स कहा जाता है। इस बच्चे का नाम हिक्कप है। हिक्कप ड्रैगन से फाइट करना चाहता है, लेकिन सब उसे मना करते हैं, क्योंकि वो बाकी वाइकिंग्स की तरह ताकतवर नहीं है। लेकिन हिक्कप किसी की नहीं सुनता है और ड्रैगन्स में सबसे पावरफुल ड्रैगन को पकड़ने की सोचता है, जिसका नाम नाइट फ्यूरी है। नाइट फ्यूरी बिजली की रफ्तार से उड़ता है, जिसको रात में पकड़ना नामुमकिन है। हिक्कप नाइट फ्यूरी को पकड़ने के लिए एक तोप को लेकर पहाड़ की चोटी पर जाता है और अंदाजे से उस पर लॉन्चर फेंकता है, जिससे नाइट फ्यूरी घायल हो जाता है और दूर जंगल में जा गिरता है। हिक्कप ये देखकर खुश हो जाता है, लेकिन तभी एक ड्रैगन उस पर हमला कर देता है। तभी हिक्कप के पिता स्टोइक आकर उसे बचा लेते हैं और सारे ड्रैगन ये देखकर भाग जाते हैं। जिसके बाद हिक्कप के पिता उसे पूरे गांव के सामने डांटते हैं और बच्चे भी उसका मजाक उड़ाते हैं। लेकिन हिक्कप सबसे छुपकर जंगल की तरफ नाइट फ्यूरी को ढूंढने जाता है। लेकिन दूसरी तरफ हिक्कप के पिता ड्रैगन्स का ठिकाना ढूंढकर उन्हें खत्म करने की प्लानिंग गांव वालों के साथ कर रहे होते हैं। नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक करिए, हम समझ जाएंगे।